ऑटो और बस चालकों के बीच हुई झड़प के बाद आसनसोल शहर में आज सुबह से ही मिनी बस चालकों ने बस परिसेवा पूरी तरह से ठप कर प्रदर्शन शुरू कर दिया है। ज्ञात हो कि पैसेंजर को लेकर हुई यह भिड़ंत आसनसोल शहर के हार्डन रोड इलाके में हुई। साथ ही ऑटो चालकों पर एक मिनी बस चालक और खलासी की पिटाई करने के अलावा बस में तोड़फोड़ करने का आरोप भी लगा है। बस चालकों का कहना है कि जब तक इस मामले में उचित कार्रवाई नहीं होती है तब तक हम लोग प्रदर्शन करते रहेंगे। वहीं दूसरी ओर बस परिसेवा ठप होने से आम यात्रियों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। गेट खोलो ना यार, गेट खोलिए, खोल के दिखाना हुआ है, दिखाओ, खोल के मारे समय समझे कि डंडा बंडा मारा था, सब चीजें तो खोल दिया था। को दिखा नहीं है। बस और कोई बात नहीं है। गाड़ी निकालने के बाद पैसेंजर हुआ ले जाके हम रोके, वो पैसेंजर चढ़ गया तो उसका लेकर अपना गाड़ी छेद के टेम्पो सामने भिड़ा के उसके बाद ताना खींची मार फिर शुरू कर दिया, शीशा तोड़ दिया, यही सब कर दिया। कौन? टेम्पो वाला। अच्छा, ये कब का घटना है? साढ़े आठ बजे। क्या कह रहे हैं वो लोग? क्या बोल रहे थे वो लोग? वही बोल रहे थे यहाँ गाड़ी कहाँ रोका, यहाँ गाड़ी कहाँ रोका, यहाँ टेम्पो लगा के यहाँ तुम गाड़ी कहाँ रोका। इसमें पुलिस प्रशासन क्या कर रही है? खड़ा होकर देख रहा है, कुछ नहीं दादा, प्रशासन कुछ नहीं कर रहा है, प्रशासन कर रहा है। सुनिए, खाली करा के प्रशासन ऑटो टोटो को पैसेंजर दे के भेज रहा है, बोलते है डाला हुआ जाएगा, टैक्स भर रहे हैं हम लोग का। आप लोग क्या चाहते हैं? हम लोग चले या मिनी बस चले? क्या अभी आप लोग बस बंद कर रखे हैं? মিনি বাস সঙ্গে কোনো অটোওয়ালার ঝামেলা হয়েছিল তো সকালে আমি খবর পেলাম কিরকম ব্যাপার আছে, মিনি বাস ওয়ার্কাররা বিক্ষোভে মিনি বাস বন্ধ করেছে। এখন পর্যন্ত কি বন্ধ? এখন পর্যন্ত বন্ধ আছে, বোঝানো হচ্ছে যা হয়েছে ঘটনাটা। এখন সামনে ইলেকশন আছে, নগর নিগম নির্বাচন আছে, তারপরে যা যা অ্যাকশন করা আছে নেবো। যে অটোওয়ালা যে মারধর করেছে তার উপর নিশ্চয়ই আমরা অ্যাকশন নেবো, কাউকে কিন্তু আমরা ছেড়ে কথা বলবো না। তো প্রায় এরকম ঘটনাটা দেখা যায় আসলে। এই তো প্রবলেম হচ্ছে ব্যাপারটা, যে আমরা বাসের বলেছি বাস বাস রুটে চলবে, মিনি বাস মিনি বাস রুটে চলবে, অটো অটো রুটে চলবে, কিন্তু দেখা যাচ্ছে কিছু কালকে ঘটনা ঘটেছে, সামান্য ঘটনা হয়েছে। তো ড্রাইভার আমাকে বলেছে, মিনি বাসের ড্রাইভার সাহেদেব যাদব আমাকে বলেছে যে এরকম কোনো ঘটনা আছে। আমি অটোওয়ালা খুঁজছি, প্রশাসনকে বলেছি, তার বিরুদ্ধে যা যা আইনত করণীয় আছে করবো, কেউ রেহাই পাবেন। তো প্যাসেঞ্জার জন্য কিছু প্যাসেঞ্জার জন্য আমার বিকল্প ব্যবস্থা আছে। দেখুন, আসানসোল শহর অনেক ডেভেলপ হয়েছে, আর পরিবহন ব্যবস্থা যে আছে আগে থেকে অনেক ভালো হয়েছে। আগে কিছু রাতে 10টার সময় ট্রেন থেকে কেউ নামতো তো কোনো গাড়ি পেতো না, আজকে অটো অটো টোটো পাচ্ছে পাচ্ছে
সমস্ত মানে আছে অনেক সেবা দিচ্ছে মানে টোটো বাড়লে কোনো অসুবিধা নেই না বাড়লে ব্যাপার না আমরা সিস্টেমে আনছি হ্যাঁ যেহেতু আমরা আগে ঠিক করেছিলাম যে যেখানে অটো চলে অটো চলবে যেখানে বাস চলে সেখানে বাস চলবে সেখানে মিনি বাস চলছে মিনি বাস চলবে টোটোর জন্য আমরা ছোট ছোট পকেট রুট করেছিলাম যেহেতু সামনে লকডাউন চলে আসলো তো রুট কেউ মানছে না না প্রক্রিয়াটা পুরোপুরি হয়নি চালু হয়নি না যাদের হয়েছিল তারা মানছে না না তারা পাইনি তো যেহেতু লকডাউন সামনে চলে আসলো না এটা তো আগে আগে না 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 2020 যখন যখন স্টার্ট হয়েছিল তারপরে তো লকডাউন হয়েছে তারপরে লকডাউন হতে অনেক লোক অ্যাপ্লাই করেছিল টোটো অনেকগুলো রুটগুলো রুট অ্যাপ্লাই করা হয়েছে ছোট ছোট রুট পকেট রুটগুলো আছে তো মানুষের অনেক সুবিধা হতো তো যেহেতু লকডাউনের জন্য অনেকগুলো কাজগুলো পেন্ডিং হয়ে গেছিলো এবার স্টার্ট হয়েছে আমরা মনে হচ্ছে নগর নিগম নির্বাচন শেষ হলেই কিন্তু আমরা অটো যে অটো জায়গা চলবে তার ব্যবস্থা করবো টোটোর জন্য যে রুট করা আছে সেই রুটে তাদেরকে পাঠাবো আমরা সিস্টেমে নিয়ে আসবো কুল মিলিয়ে মানুষ যে আছে পরিবহন ব্যবস্থা কিন্তু যখনই চাইবে তখনই সঙ্গে সঙ্গে সামনে পাবে। बीजेपी सांसद अर्जुन सिंह ने आज विभिन्न वार्ड में बीजेपी प्रार्थियों के लिए चुनाव प्रचार किया। विरगु ठाकुर, आशा शर्मा, शिव प्रसाद बर्मन के समर्थन में उन्होंने वोट मांगा। उन्होंने कहा कि तृणमूल सरकार गुंडा पुलिस के द्वारा चल रहा है, ये कब तक चलेगा ये लोग तय करेंगे। वहीं उन्होंने कहा कि फ्री एंड फेयर वोट तो नहीं होगा, लड़ाई का जवाब देना होगा, नहीं तो नहीं होगा। वहीं आसनसोल नगर निगम को विरोधी शून्य बनाने के विषय में उन्होंने क्या कहा, आइए सुनते हैं। भले बाबू, मुझे याद है तृणमूल कांग्रेस में भी करता था। इसी आसनसोल कोर्ट में 2 रुपया या 10 रुपया के वकील थे, आज 2000 करोड़ के मालिक हैं। ऐसा कौन सा व्यवसाय आपने किया भैया कि 2 रुपया 10 रुपया के वकील आज 200 करोड़ 2000 करोड़ के मालिक बन गए। मैं तो उनको सबसे अच्छा तरह से जानता हूं, क्योंकि मैं उनकी पार्टी ममता बनर्जी जिस दिन से पार्टी की बनाए उस दिन से हम उनके साथ ये भी साथ में। लेकिन आप लोगों के अधिकार को छीनने का अधिकार आपको किसने दिया? आज देखिए पूरे भारतवर्ष में 3 राज्य को छटपटाहट हुई। क्यों छटपटाहट हुई? कि आईएएस आईपीएस का जो 1954 का कानून था उसमें बदलाव आएगा, उनको अपना ड्यूटी करना होगा, संविधान की रक्षा करना होगा। सबसे ज्यादा तकलीफ किसको हो गया? तो पश्चिम बंगाल की सरकार को। दूसरा तकलीफ किसको हुआ? महाराष्ट्र की सरकार को। तीसरा तकलीफ किसको हुआ? तमिलनाडु की सरकार को। ये आईएएस आईपीएस जो इंडियन फॉरेन सर्विस है, इंडियन सर्विस है, जो भारत का जो सबसे बड़ा सर्विस जिसको कहा जाता है ऑल इंडिया सर्विस, ऑल इंडिया सर्विस, इसमें तीनों आते हैं, इनको सबसे ज्यादा परेशानी हुई। क्यों? आज इनकी सरकार को पुलिस टिका कर रखी है। आज पुलिस हट जाए, मैं खुले मन से कह रहा हूं कि आज पुलिस हट जाए, ये तृणमूल के जो गुंडे बदमाश नेता जो है ना, ये देखिएगा सब अपना अपना फ्लैट कहीं बंगाल के बाहर खरीद के बैठे हुए हैं। रात तो रात गायब हो जाएंगे, नहीं तो कोई कृष्णेंद्र बाबू को पकड़ेगा, कोई इनको पकड़ेगा कि आमी तो भाई तुम्हारे संगे छिलम, मैं तो तुम्हारे साथी था। अब देखे होंगे कैसे बंगाल के, सबसे बड़ा दुर्भाग्य ये है कि हमको प्रतिवाद करना पड़ेगा। यह प्रतिवाद किसी पार्टी के लिए नहीं, ये प्रतिवाद आपको करना होगा अपने बच्चों के लिए। अच्छा, कोई भी आदमी अपने लिए तो कमाता नहीं है, अपने लिए तो मेहनत करता नहीं है, अपने लिए नहीं करता, हर आदमी अपने परिवार और बच्चों के लिए करता है। आप बोलिए तो सामने का भविष्य बंगाल में क्या बचा करेगा? पूरे बंगाल की हालत इन लोगों ने ऐसी कर दी
अब कोयला में किसका काला। ইতিমধ্যে তিনি দাবি করছেন যে আসানসোল পৌর নিগম বিরোধী শূন্য হবে, কি বলবেন? না, বিরোধী শূন্য করে তো পশ্চিমবঙ্গকে শূন্য করে দিয়েছেন ভাড়ে মা ভবানী। উনি তো মন্ত্রী, এখন কয়লা মন্ত্রী আছেন, তার জন্য বারবার ইডি ডাকছে। যেভাবে একটা মন্ত্রীকে চুরির সঙ্গে যুক্ত আছেন, মন্ত্রী যে পুরো এই পশ্চিমবাংলা যে সরকারটাই আছে, কে বাকি আছে এখন এটাই খোঁজ নিতে হবে যে কে বাকি আছে চুরি করার জন্য। তো তৃণমূল সরকার গুন্ডা পুলিশকে দিয়ে চলছে, কতদিন চলবে এটা মানুষ ঠিক করবে। আপনারা কি মনে করছেন যে দেখুন, ফ্রি অ্যান্ড ফেয়ার ভোট তো হবে না, আমাদেরকে সেইভাবে প্রস্তুত থাকতে হবে, লড়াই জবাব দিতে হবে, নালে হবে না। মানুষ আমাদের সঙ্গে আছে, মানুষ ভোট দিতে পারলেই ভোট দিয়ে দেবে, কিন্তু মানুষকে ভোট দেওয়ার সুযোগটাও আমাদেরকেই করতে হবে। তাহলে সেখানে প্রতিরোধ হবে? প্রতিরোধ হবে, প্রতিবাদ হবে, যা ওনারা যেভাবে চাইবেন সেভাবেই হবে, আর কি করা যাবে, কিছু করার নেই আমাদের। বাবুলের উপর কালকে হামলা হয়েছে, বাবুল ফিল্ম আর্টিস্ট আছেন, হয়তো কোনো নাটক ফাটক করছেন, ওনাকে কেন কেন হামলা করবে। उम्मीदवार मौमिता विश्वास के समर्थन में कल शाम आरा डांगा में अभिजीत घटक के नेतृत्व में एक सभा का आयोजन किया गया। पूर्व काउंसिलर उषा सिंह, समाज सेवी आशीष पटेल, युवा नेता चंकी सिंह, मदन मोहन चौबे मुख्य तौर से उपस्थित थे। मौमिता विश्वास जो हमारा कैंडिडेट है इस वार्ड का, तृणमूल कांग्रेस का, जो आने वाले 5 साल आप लोगों का काम करेगा, आप लोगों का सेवा करेगा। इसके साथ साथ चांदी से लेकर हम लोग का झाड़ीलाल जावत जी है, बाबा राय जी है, इनको धन्यवाद देता हूँ। हमारा इस मंच पर जो जो मौजूद है, इस वार्ड का एक्स काउंसिलर जो पिछले 5 साल से आप लोगों का सेवा कर रहे हैं, जो पिछले 5 साल से इस इलाका का तरक्की कर रहे हैं, जो आपका आंखों का सामने में है, उषा सिंह जी हमारे बीच मौजूद है। हमारे साथ मजुमदा जो आप लोगों से कुछ देर पहले हिंदी और भोजपुरी में आसनसोल म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन इंतखाब में वार्ड नंबर 28 के टीएमसी उम्मीदवार मास्टर इरशाद आलम को जोड़ा फूल में वोट देकर कामयाब बनाए। आसनसोल नगर निगम चुनाव में वार्ड नंबर 71 से आजाद उम्मीदवार नाजनी बेगम को उगते सूरज निशान में बटन दबाकर ज्यादा से ज्यादा वोटों से कामयाब बनाए। आने वाले 12 फरवरी को आसनसोल नगर निगम चुनाव में वार्ड नंबर 47 के टीएमसी उम्मीदवार राजेश तिवारी को जोड़ा फूल में वोट देकर विजयी बनाए। आने वाले 12 फरवरी को आसनसोल नगर निगम चुनाव में वार्ड नंबर 23 की टीएमसी उम्मीदवार सीके रेशमा को जोड़ा फूल में वोट देकर कामयाब बनाए। आगामी 12 फरवरी को होने वाले आसनसोल नगर निगम चुनाव में वार्ड 29 के बीजेपी उम्मीदवार गौरव गुप्ता को कमल छाप में 2 नंबर बटन दबाकर विजयी बनाए। आसनसोल में आ गया है अनंता रेसिडेंसी विद वेरियस फैसिलिटीज। अनंता रेसिडेंसी नेम यू कैन ट्रस्ट, क्योंकि यह है आसनसोल का एकमात्र इको फ्रेंडली एंड टेक्नो फ्रेंडली रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट। बूम बैरियर, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन, वाटर कनेक्शन, सीसीटीवी कैमरा, हरिहर बाबा मंदिर, 25 गार्डन्स,
स्वयं हेल्थ मॉनिटरिंग मशीन विद एक्सपर्ट डॉक्टर कंसल्टेंट एंड मेडिटेशन सेंटर के अलावा अन्य विशेषताओं के साथ माई गेट सिक्योरिटी सर्विस ऐप की सुविधा यहां उपलब्ध है। मात्र 19 लाख रुपए में मिलेंगे 2 BHK विद प्लॉट और 25 लाख रुपए में मिलेंगे 3 BHK विद प्लॉट ओनरशिप के साथ। नई शुरुआत, नई उमंग, अनंता रेसिडेंसी के संग बाईपास घागरबुड़ी मंदिर, इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड मैनेजमेंट कॉलेज, आसनसोल न्यू बस स्टैंड और तैयार हो रहे होलसेल मार्केट के करीब मौजूद है अनंता रेसिडेंसी। तो देर न करें, आज ही बुकिंग करें। हमारा पता है नियर माँ घागरबुड़ी मंदिर, बागबंदी रोड, बाईपास, आसनसोल। कॉन्टेक्ट नंबर 9933121270 एंड 7076368674। यार एक बात पूछूं? हाँ बोलो, इसमें पूछने वाली क्या बात है? तुम्हारे घर के फर्नीचर बहुत आकर्षक लगता है, बहुत महंगा है। अरे नहीं, उतने महंगे नहीं, रीजनेबल रेट पर ही लिए। अच्छा आओ मैं तुम्हें अपना दीवान सेट दिखाती हूँ। डिजाइन तो बहुत अट्रैक्टिव है, लगता है क्वालिटी में दम नहीं होगा। कौन कहता है, ये फर्नीचर वर्ल्ड क्लास है, प्योर सागवान के, क्वालिटी दार और टिकाऊ भी। क्या सच में? हाँ, तुम्हें भी फर्नीचर लेना हो तो फर्नीचर वर्ल्ड एक बार जरूर जाना। वहाँ फर्नीचर के एक से बढ़कर एक कलेक्शन, वो भी तुम्हारे बजट में। साथ ही वहाँ फाइनेंस फैसिलिटी भी उपलब्ध है। सच में? तब आज ही अपना हबी को कहूँगी फर्नीचर वर्ल्ड चले। फर्नीचर वर्ल्ड, फर्नीचर लवर्स की पहली पसंद, GT रोड शनि मंदिर के सामने, नूरुद्दीन रोड, आसनसोल। आने वाले आसनसोल नगर निगम चुनाव में वार्ड नंबर 29 के कांग्रेस के उम्मीदवार शहाबुद्दीन राजू को हाथ छाप में वोट देकर कामयाब बनाए। लेडीज वेयर की एक्सक्लूसिव शोरूम ताइबा, अ हाउस ऑफ होलसेलर एंड रिटेलर। महिलाओं की पसंदीदा शोरूम ताइबा, नए डिजाइन के कलेक्शंस, लेटेस्ट स्टाइलिश फैंसी ड्रेसेस, वो भी बाजार से कम कीमतों पर। एन एक्सक्लूसिव कलेक्शंस ऑफ सूट पीस, लहंगा, घाघरा, क्रॉप टॉप, गरारा और भी बहुत कुछ। एक रेडीमेड ड्रेसों का समाहार, सब एक से बढ़कर एक डिजाइन्स में। तो फिर हर त्योहार में छा जाए ताइबा के कलेक्शन सपनाए। ताइबा, अ हाउस ऑफ फैंसी लेडीज वेयर। हमारा पता है सौष्टी नगर, स्माइल होम्योपैथिक कॉलेज रोड, नियर सिल्वर गार्डन मैरिज हॉल, आसनसोल। मोबाइल नंबर 7908659117। घर को दे आकर्षक लुक, आकर्षक रंग बिरंगे डिजाइनर वॉलपेपर, लिक्विड वॉलपेपर, ग्लास टाइल्स, ग्रास कारपेट, वुडन फ्लोर कारपेट, आर्टिफिशियल ट्री, वर्टिकल गार्डन का इस्तेमाल कर अपने घर को बनाए सपनों का महल। आज ही आए ग्लोबल वॉलपेपर, जहाँ होलसेल दरों पर मिलेंगे एक से बढ़कर एक कलेक्शन। यदि घर का इंटीरियर डेकोरेशन करना हो तो देर ना करें, आज ही आए ग्लोबल वॉलपेपर, होलसेल एंड रिटेलर इंटीरियर डेकोरेशन, मुर्गासोर कॉम्प्लेक्स, लजीज बिल्डिंग, 3rd फ्लोर, आसनसोल। कॉल करें 9883802437 पर। To achieve a goal, you need a good teamwork. For a good teamwork, you need a good companion, a good ambience. You gather more knowledge. To acquire the knowledge, you have to work with it. To work with it, you need good support. With a good support, you need to move forward. To move forward and light the glory of fire. With the glory of fire, make your dreams come true. To make your dreams true, here we are. Asansol North Point School, nursery to class 12, science, arts and commerce, affiliated to CBSE New Delhi. Affiliation number 2430153. To get admission, contact our campus office. Asansol North Point School, arrange to Chaga, Chamuria, Asansol 713309, East Bed 1, or text helpline 9932621836, 8653839325 and 9564310088.
हाई स्कूल में पीस इंडिया इंटरनेशनल एनजीओ की ओर से पीस इंडिया वॉलीबॉल चैलेंज ट्रॉफी 2022 का आयोजन किया गया, जहां 8 टीमों ने हिस्सा लिया। फाइनल में पहुंची सुपर राइडर्स वॉलीबॉल टीम ने यूथ बॉयज को हराकर ट्रॉफी अपने नाम किया। इस दौरान पीस इंडिया इंटरनेशनल एनजीओ के फाउंडर एंड चेयरमैन फिरोज खान, प्रेसिडेंट प्रदीप प्रसाद, सुमन गुहा ठाकुरता के अलावा अन्य कई लोग खास तौर से मौजूद थे। पीस इंडिया के फिरोज खान और प्रदीप प्रसाद ने कहा कि रूरल एरिया में पीस इंडिया रेगुलर हर स्पोर्ट्स का प्रोग्राम कराती रहती है और आगे भी करती रहेगी। पीस इंडिया वॉलीबॉल चैलेंज ट्रॉफी जेटी अनुष्ठान आज के आयोजन এখন তার ফাইনাল খেলা অনুষ্ঠিত হবে। পরিচয় পর্ব শেষ হওয়ার পরে গতকাল লতা মঙ্গেশকর বিখ্যাত সঙ্গীত শিল্পী, তিনি শেষ নিঃশ্বাস ত্যাগ করেছেন এবং সেই সঙ্গে সঙ্গে গভর্নমেন্ট দুদিন রাষ্ট্রীয় শোক ঘোষণা করেছে। আমরা আজকে লতা মঙ্গেশকরকে আসানসোল মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশনের পক্ষ থেকে পুষ্পার্ঘ্য দিয়ে শ্রদ্ধা নিবেদন করি। आसनसोल नगर निगम के तत्वधान में मिशन निर्मल बांग्ला को सफल बनाए, हमारी प्रतिज्ञा हमारा घर। एक बात सभी याद रखे, कचरा जहाँ तहाँ ना फेंके, कौन सा कचरा कहाँ डालना है अच्छी तरह से समझना है, स्वयं जागरूक हो औरों को भी जागरूक करें। रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकिल प्रक्रिया को अपनाएंगे, सुंदर स्वस्थ आसनसोल बनाएंगे। आसनसोल नगर निगम के ग्रीन और ब्लू बीन का सही इस्तेमाल करें, प्लास्टिक का व्यवहार ना करें और लोगों को भी जागरूक करें। सुंदर परिवेश गढ़े, स्वस्थ रहे। आसनसोल नगर निगम सदैव आपकी सेवा में उपस्थित है। क्लीन आसनसोल, ग्रीन आसनसोल।